दोस्तों, आपके भी फ़ोन में अगर आप इंस्टाग्राम को बंद भी कर देते हो, उसके बाद भी अगर सॉन्ग प्ले हो रहा है, तो आप उसको किस तरीके से बंद कर सकते हो और उस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, इसकी फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देख लेना। मेन वाली क्या होता है, अगर आप अपने इंस्टाग्राम पे रीलें स्क्रॉल कर रहे हो और उसके बाद अचानक से आप अपना इंस्टाग्राम को क्लोज कर दे रहे हो, पूरा बैकग्राउंड से हटा भी दे रहे हो, फिर भी गाने की आवाज़ बंद नहीं हो रही है, वो प्रॉब्लम आपको बार बार देखने को मिल रही है, तो उसका सोल्यूशन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देख लेना। और दोस्तों, चैनल पे ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो चलते हैं अपने स्क्रीन पे और आपको बता देता हूँ। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, आपके इंस्टाग्राम को 2 सेकंड के लिए दबा के रखना है। उसके बाद आपको ऐप इन्फो में चले जाना है, ठीक है। ऐप इन्फो में चले जाने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड कैचे पे चले जाना है, ठीक है। स्टोरेज एंड कैचे पे चले जाने के बाद यहाँ पे आपको क्लियर कैचे कर देना है। क्लियर कैचे जैसे कर दोगे, आपको एक सेटिंग आपका पूरा हो जाएगा। इसके बाद आपका जो भी गाना बज रहा था वो बंद तो हो जाएगा, लेकिन आपको ये प्रॉब्लम फिर देखने को ना मिले, इसलिए आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको फॉर स्टॉप कर देना है, ठीक है। फॉर स्टॉप कर देना है, यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ये करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, तीसरा स्टेप मैं आपको बता देता हूँ। तीसरा स्टेप के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे प्ले स्टोर पे चले जाना है। प्ले स्टोर पे चले जाने के बाद यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम सर्च कर लेना है और इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है। तो दोस्तों, बस यही था वीडियो। अगर ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये आपकी प्रॉब्लम जो है वो 110% फिक्स हो जाएगी। उसके बाद ये प्रॉब्लम आपको कभी देखने को नहीं मिलने वाली है।